ब्लॉक प्रशासन ठू आरंभ करी उपखंड प्रशासन समस्तक निकटरे बारंबार गुहारी करुथिले मध्य केही कर्णपात करुनथिले। शेषरे बाध्य होई अंटा भिड़िले स्थानीय लोके आउ निजस्व अर्थरे मरामती कले दीर्घ 3 किलोमीटर पर्यंत रास्ता। यह हेउची कप्तिपदा ब्लॉक अधीन सरत अंचलर दृश्य। दीर्घ वर्ष हेब रास्तार अवस्था शोचनीय होई पड़िथिबा बेले प्रतिदिन रास्तारे हजार हजार जानवाहन चलाचल करुछि। रास्तार मरामती पाई बारंबार ग्रामवासी प्रशासन को गुहारी करि आसुथिले। उक्त रास्ताटी बड़ बड़ गर्त सृष्टि हेबा फଳରେ अनेक दुर्घटना घटुथिबा बेले यातायात रे मध्य बहु असुविधा सृष्टि होउथिला। एने ब्लॉक प्रशासन ठू आरंभ करी विभागीय अधिकारी को बारंबार अवगत कराइले मध्य कोनोसी सुफल मिलु नथिला। बाध्ୟରେ ग्रामवासी एकजुट होई नोट छक ठारू सरत छक पर्यंत 3 किलोमीटर रास्ता को मरामती करिसेंती। एते दिन हेलानी सरकार ए नोट छकरू सरत पर्यंत रास्ता मरामती हे पारनी। तेतिपाई आमे गाँ लोक मिसिकी मिलिमिशिकी आमे ए रास्ता को माटी बाड़ी बाली गुड़ी पकईक आमे समान करछे। एते वर्ष हेलानी हम रास्ता काम किछि भी हेनी। आमे गाँ लोक समस्त मिसिकी निजे माटी पकाउछु। कप्तिपदारू आलोक बेहेरा, कोणार्क न्यूज।